अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, बहुत से लोग पूछते हैं कि अपनी मुर्गियों की सर्दियों में केयर कैसे करें, उनकी हिफाजत कैसे करें। वो मर जाती हैं, उन्हें सर्दी लग जाती है या ज़ुकाम लग जाता है, ईटीसी बहुत सी बीमारियां लगती हैं उन्हें। तो उनकी हिफाजत कैसे करें? सबसे पहली जो आपकी केयर है, नंबर वन पे जो आती है, वो ये है कि आपने उन्हें पानी नहीं पिलाना। अगर आप उन्हें सर्दियों में पानी पिला रहे हैं तो उनका एक टाइम रखें। धूप जब निकलती है 2 से 3 बजे के दरमियान, तब आपने पानी पिलाना है। तब भी आपने 5 से 10 मिनट अपनी मुर्गियों के सामने पानी रखना है। उससे ज़्यादा आपने बिल्कुल पानी नहीं रखना। अगर वो ज़्यादा पी लेती हैं तो उन्हें मोशन लग सकते हैं, उन्हें फ्लू लग सकता है, उन्हें बहुत सी बीमारियां लग सकती हैं। तो आपने केयर ये करनी है कि उन्हें सबसे पहले तो आप पानी ना पिलाएं। अगर पिला रहे हैं तो 2 से 3 के दरमियान पिलाएं। अगर धूप निकली हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं निकली तो उन्हें आप थोड़ा सा पानी गर्म करके पिला दें। उनके जो नीचे जो सबसे मेन पॉइंट की बात है, उसमें आपने ये ख़्याल रखना है कि जहाँ मुर्गियाँ बैठती हैं ना, वो जगह गीली ना हो और उनकी पराली ऐसी हो, खुश्क पराली हो, जैसे भूसा होता है या सेब की या आम की पेटियों में से जो घास निकलता है वो रखा जाए उनके नीचे, ताकि उनसे उनको हीट मिले। और सर्दियों में आपने सबसे ज़्यादा उनकी खुराक का ये ख्याल रखना है, आपने उन्हें फ़ीड देनी है। मैं अपनी मुर्गियों को 14 नंबर फ़ीड देता हूँ। मैंने अपनी पिछली वीडियो में दिखाया है। मैं अपनी मुर्गियों को 14 नंबर फ़ीड देता हूँ। उससे फ़ायदा ये होता है कि फ़ीड की तासीर गर्म होती है, तो वो उन्हें सर्दी से बचने में महफूज रखती है, सर्दी नहीं लगने देती उन्हें। तो आपने ये ख्याल रखना है, जितना आप फ़ीड दे सकते हैं सर्दी में, आपने उन्हें इतनी फ़ीड देनी है। और गर्मियों में आपने उसकी मिक़दार कम कर लेनी है, क्योंकि फ़ीड गर्म होती है तो गर्मियों में रिएक्ट कर सकती है, सर्दियों में उसका कोई नुकसान नहीं है। और अगर आप सुबह उठते ही अपनी मुर्गियों को बाहर निकाल देते हैं तो ये सबसे गलत बात है। आपने अपनी मुर्गियों को 10-11 बजे निकालना है सर्दियों में। 10-11 बजे निकालना है, ताकि अगर धूप है तो धूप भी निकल आए, और अगर धूप नहीं भी है तो उस वक्त तक सर्दी का ज़ोर कम हो जाता है, उन्हें इतनी ठंड नहीं लगती। और आपने उन्हें जल्दी बंद करना है। 10-11 बजे निकाल के आपने उन्हें 4 या 5 बजे बंद कर देना है, ताकि उन्हें ठंड ना लगे ज़्यादा। बस यही कुछ टिप्स हैं। अगर आप इन्हें फॉलो कर लेते हैं तो आपकी 100% मुर्गी बिल्कुल एक्यूरेट रहेगी, कभी बीमार नहीं होगी। अगर वीडियो पसंद आई हुई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।